Good morning, all of you. Welcome to Vandana Ma'am class. Today we are going to start new work. Sounds of k and d. K sound start. K for cow. K for cup. K for cap. K for carrot. K for car. K for candle. Next, you circle the picture whose name begin with C. Okay. जिस जो भी सी से स्टार्ट होता है यानी क से स्टार्ट होता है उस पर आप सर्कल लगाएंगे. नेक्स्ट, ड्रा लाइन टू मैच द कप्स विद द बिग लेटर टू द वंस विद द स्मॉल लेटर. बिग को बिग से मैच, स्मॉल को स्मॉल से मैच. नेक्स्ट, साउंड स्टार्ट ड. ड फॉर डॉल्फिन, ड फॉर डॉग, ड ड ड ड ड ड. ड फॉर डॉल्फिन, ड फॉर डॉग, दे स्टार्ट विद लेटर ड. Dove, dolphin. Okay. Next, doll, door, dog, donkey, dice and deer. Take the picture whose names begin with D. उस पिक्चर पर टिक लगाएंगे जो डी से स्टार्ट होता है. लुक एट द पिक्चर, कलर द डाइस. पिक्चर को देखो और कलर करो जो ड से स्टार्ट होता है यानी आपके सारे डाइस को. ठीक है. आप सभी ये वर्कशीट कंप्लीट करेंगे अपनी बुक्स में, लेटर डिलाइट बुक का. ओके किड्स.